साहिल भाई फ्रिज ले आए वापस? जी ले आए जी। अब इसको किधर लेके जाना है? इसको अपनी दुकान पर इंशाल्लाह। ये नई दुकान के लिए फ्रिज लिया जी। फ्रिज को दुकान में रख दिया है जनाब, और इसी के साथ हमें इजाज़त दें। इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए अंदाज में, नए टॉपिक के साथ। अल्लाह हाफ़िज़। साहिल भाई।